बोला था बाहर मत जाओ। मेरे बिट्टू को कोई काढ़ा पिला दो। कोसे पानी से कुल्ला करो बेटा, कोसे पानी से। अवस्थी जी, स्टीम लो, स्टीम। अब अदरक लीजिए। तुलसी गोल मिर्च वाली चाय बनाओ। खांसी सुनते ही सब पीछे पड़ जाते हैं, पर ये खांसी के पीछे पड़ जाता है। जंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप 10 में से 9 लोगों ने माना कि ये पहले डोज से असर दिखाए। तुम्हें खांसी है क्या? जंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप